अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हमजा मुनीर चैनल। आज 9 फरवरी और गोल्डन भी आया है, स्ट्रेंजर भी है यहाँ पे और पोलार्ड भी काफ़ी दिन बाद वापस आ गया। मेरे पाँव में इसने खड़ा होना है आके गोल्डन ने। ये ब्लैक स्पॉट, पोलार्ड, स्ट्रेंजर और ये क्लाउड मम्मी। अभी लड़ाई होगी। ये पहले पता था मार पड़ेगी इसको भी। उसको एहतियातन जो है ना मार पड़ती रहती है। क्या है? मार खाने के लिए बैठा हुआ है ये, फिर खाएगा, देखना फिर खाएगा। ये देखना पड़ेगी फिर उसको, देखना। ये क्या हुआ था? फिर उसको मार पड़ने लगी। पहले इधर ढेर सारा डाल दोनों उठा के। फिर इसको कोई तो ज़रा मैं डाल देता हूँ थोड़ा डाल तो। सारी गर्दनें निकल ये थी सारी। ब्लैक स्पॉट ये स्ट्रेंजर का नीचे घूम रहा था। गर्दन की इसमें था। अभी जो है ना इसको दे दो वाइटी को, थोड़ी देर अपने हाथ धो के आना, फिर इसको पकड़ोगे फिर मैं हाथ धो के आऊँगा। ये उठा के एक साइड पे करो सारे। मोटी तुम कहाँ है आज? ऊपर ही होगी कहीं। पोलार्ड बड़े दिनों बाद आया आज। बेबीज को दिया, बेबीज को दिया, दोनों आए थे। बेटी, प्यारी बेटी, छोटी बेटी, मेरे पाँव में जरूर कुछ ना होता है। ये लो, हाथ खुश्क नहीं किया ना, अपने आप से खुश कर लो ऐसे। ओ पोलार्ड अंदर जाने लगे। लेकिन कोई और बटन नहीं दबा। पोलार्ड अंदर जाने वाला है और आगे जाके खाना आगे पीछे के बजाय ये ढूंढ रही है ब्लैक स्पॉट को, कोई चीज मिल नहीं रही। वाइटी और वो ब्लैक स्पॉट है। बेबीज भी चले गए थे और वो लाइट शेड खा रहा है। ब्लैकी भी आ गया। लाइट शेड में जैसे उसके पास आ रहा था तो पीछे चला गया और ब्लैकी भी पीछे जा रहा है। स्ट्रेंजर बैठ खा रहा है। रोड मामे पर किस हुई है, इसको कुछ नहीं दिया। ब्लैक स्पॉट नहीं खा रही, ब्लैक स्पॉट को दो। ब्लैक स्पॉट ही प्यारी सी ब्लैक स्पॉट, प्यारी सी ब्लैक स्पॉट। चलो खा लो, खा लो। लाठी करानी थी, ब्लैक स्पॉट ने लाठी करानी थी। आजो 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 आजो। ब्लैक स्पॉटी, ब्लैक स्पॉट। चल आपका थंबनेल बन गया, देखो खा लो। चीतू आया था, चीतू कल आया था।
मोटी दुमनी है, पता नहीं मैं कहाँ गई। चीतू भी नहीं आ रहा। चीतू को काफी अच्छा हो गया है मेरे से। इधर के ऊपर बैठी होगी, चेक करो। तो छत पे ही होगा। रख पे आएगी नहीं। वाइटी भी है ना? वाइटी तो ये है। ये है ना वाइटी इसी का अंदर। देख उल्टी तुम है, वो लेके चली गई उधर। कहाँ जा रही है? आ जाओ। वो स्ट्रेंजर और नो स्पॉट है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। इसको गर्दन देना। लाउड और स्ट्रेंजर दोनों। लाउड को देना। चल नो स्पॉटी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। वो चीतू वो आ रहा है, लाइट शेड वो आ रहा है। गर्दन नहीं, ये शुक्र है इसको नजर आ गई। इधर से भी ले, उधर बैठ के खा रहे हैं। चल वो चील ऊपर से आ गई। देखेगी और पीछे हटते हैं, मार रही है, आ रही है। एक बाटी ले वो खा के। तो लाइट शेड को यहाँ डाल दो। लाइट शेड को आ जाओ। कोई और चीज डाल दो, या उधर खा लेगा। छोड़, ये डाल दो, फेंक दो। चल अब ये ले आ पीछे, चीलें आएंगी। आई आई अजीब सी चक्रों जगहों से आ रही हैं। इसकी भी लेगी। ये देखो, लाइट शेड की लेगी। दिखा रहे या अल्लाह, पता कहाँ टकरे मारती हुई जा रही हैं। मतलब अंधों की तरह क्यों जा रही हैं। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, जब भी टाइम मिले इनको देखें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें और कमेंट करें। बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सकें। स्पीडी है। प्लीज़ subscribe to this channel and hit the bell icon so that you can get the notifications for all new videos. Do watch these videos, share these with your friends and family, and comment about our efforts. Tell us about these cats. Share your feelings with us. Tell us what else do you want to see about these cats and kites as well. Too many kites. बहुत सारी चीलें आ गई हैं और पता नहीं किधर किधर घूमती हुई कहाँ से जा रही हैं। ये देखें, हद ही होगी आज तो। आज तो हद ही हो गई है। एक लेके जाती है और दूसरी इसके पीछे पीछे जा रही है। मेरा ख्याल है अभी हिम्मत नहीं रही है उनकी वापस आने के नीचे। मोटी दुमनी है आज आपको, मोटी तुमको आप मिस करेंगे। पता नहीं गई कहाँ है, ऊपर सोई होगी मुझे लगता है, छत पे। स्ट्रेंजर बैठा हुआ है बस। आहिस्ता आहिस्ता सारे गायब हो गए हैं। ये देखें लाइट शेड ये खड़ा है। लाइट शेडू, लाइट शेडू, लाइट शेडू। आप लाड ऊपर ही कराना था बस। ले दे के जो बचा है वो स्ट्रेंजर बचा है, बाकी सारे तितर बितर हो चुके हैं। इसको लड़ी करें। नहीं, इसको लाड नहीं कर सकता, बहुत ख़तरनाक चीज़ है। सिर्फ इसको क्लोज व्यू ले लेते हैं। मैला कितना गंदा ये है, देख कैमरे के पास आता है ऐसे लड़ी है मैंने, लेकिन आगे जैसे पता नहीं क्या होने लगा है। ये देख
मजा ही आएगा यहाँ से मेला ही मेला यहाँ खड़ी करने लगी है। चलो जी, मिलते हैं कल फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए ये चील हमारे सर पे आ गई थी। ये क्या है? ये सही है ना। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड अचानक गायब हो चुका था। बाय बाय एंड सी यू। बाय बाय।